हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल कशिश तनवर। आज आपको स्वागत है और आज मैं करने वाली हूँ डॉल हाउस अनबॉक्सिंग। लेकिन अनबॉक्सिंग करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं और हम करेंगे अब इसकी अनबॉक्सिंग। ये अभी बिल्कुल पैक्ड है, इसमें मैंने खोला नहीं है बिल्कुल भी। अभी लाइव में अभी वीडियो बना रही हूँ तो आप देख सकते हो इसमें क्या क्या सामान है। आपके सामने मैं अनबॉक्सिंग करूंगी इसकी। और फ्रेंड्स, अगर इसके प्राइस की बात करूँ तो इसका कोई फिक्स प्राइस नहीं है। इसके पैकेट पे कोई भी MRP नहीं लिखी हुई। इससे मैं तो 200 का लाई हूँ, पर मुझे नहीं पता आपको कितने का मिलेगा अगर आप शॉप पे जाओगे किसी और शॉप पे। फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी सारे टॉयज़ हैं और मैं आपको एक एक करके हर टॉय दिखाऊँगी, हर एक चीज़ दिखाऊँगी। तो सबसे पहले दिखाती हूँ मैं आपको ये डॉल, छोटी सी प्यारी सी डॉल, काफ़ी क्यूट सी है। और इसके साथ में जो भी चीज़ें वो भी छोटी छोटी है, तो ये देख लीजिए आप। ये है ड्रेसिंग टेबल इसका, जो खुल भी सकता है और इसकी ड्रॉर्स भी खुलती है गाइस। साथ में मिरर भी दिया गया है, सब कुछ दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा है ये गाइस। और सबसे अच्छी बात तो है कि इन ड्रॉर्स में हम कुछ भी रख सकते हैं और ये आराम से बंद भी हो जाएंगी। तो चलिए नेक्स्ट टॉय की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ हमारा छोटा सा बेड। वाह, कितना क्यूट सा बेड है। और इस बेड के साथ हमें मिले है छोटा सा गद्दा और छोटा सा पिलो। पर अफसोस उस पिलो में रुई नहीं है, तो हमारी गुड़िया कैसे सोएगी। पर डोंट वरी गाइस, मैं रुई भर दूंगी। और ये काफ़ी कलरफुल बना रखा है, स्टिकर से चिपका रखे हैं इसको, काफ़ी सुंदर बनाया हुआ है। अब नेक्स्ट है हमारा वॉश बेसिन। कितना प्यारा है गाइस, देखो छोटी सी टूटी है, इस पे छोटे छोटे दरवाजे जो खुल भी सकते हैं। सबसे अच्छी बात मुझे ये लग रही है हर टॉय की कि जो भी चीज़ दी हुई है वो खुल भी रही है, बंद भी हो रही है। क्योंकि इसके बाद देखना आप, छोटा सा टॉयलेट दिया हुआ है जो खुल भी रहा है, देखो आप गाइस, ये खुलता भी है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे, इसलिए मैंने इसको ख़रीद लिया क्योंकि मुझे काफ़ी पसंद लगी। मैं इसको काफ़ी बार ख़रीद चुकी हूँ, पर मैंने अनबॉक्सिंग करके आज आपको दिखा ही दिया। मैंने सोचा मुझे ये वीडियो डालनी चाहिए। और हमें दी हुई छोटी सी बाल्टी। वाओ गाइस, ये देखो कितनी क्यूट है। साथ में हैंडल दिया पकड़ने के लिए, स्वीट। और ये क्या है गाइस, ये चम्मच टाइप क्या है मुझे पता नहीं है, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना मुझे अगर किसी को पता है तो वैसे काफ़ी क्यूट लग रहा है। इसमें हम पानी भी डाल सकते हैं, लीक नहीं होगा ये बाल्टी। फिर चेयर, क्यूट सा चेयर जिस पर हमारी गुड़िया बैठेगी। और फ्रेंड्स, मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगी थी और साथ में इसके टेबल भी दिया हुआ है। टेबल पे इस पे हमारी डॉल बैठेगी और टेबल पे रखकर खाना खाएगी। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन दिया हुआ है, छोटी छोटी चेयर, छोटा टेबल, ये देखो क्यूट सा गोल गोल टेबल। और दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं, साथ में देख सकते हो आप, ये देखो दोनों छोटी चेयर छोटा टेबल कितना क्यूट लग रहा है गाइस। इस बात पे लाइक कर दो मेरी वीडियो को, प्लीज़ कर दो, मैं काफ़ी मेहनत कर रही गाइस। और ये देख सकते आप, छोटा सा टब और साथ में इसके शैम्पू और टॉवल, कितना प्यारा लग रहा है गाइस। छोटा सा टब, साथ में शैम्पू की छोटी सी बॉटल है और टॉवल भी है। इसलिए मुझे ये डॉल टाइप काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि इसमें हर एक चीज़ दी हुई है जो यूज़ में भी आ रही है उसी तरह से। और दो छोटे छोटे टेबल क्यूट से जिसमें मेरी डॉल बैठेगी। गाइस, आपको कौन सा स्टूल अच्छा लग रहा है जरूर आप कमेंट करना, ठीक है। और ये है छोटा सा पियानो, देख सकते हो गाइस आप,
खुलता भी बंद नहीं होता है ये। देखो खुल भी रहा है, बंद भी हो रहा है। इसके पीछे पता नहीं गाइस क्या था, मैं इसको खोलने की कोशिश कर रही थी क्योंकि ये बज रहा था, तो मैं खोल नहीं सकी वीडियो के बीच में। गाइस आप जरूर कमेंट करना आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है टॉय, गुड़िया का तो कौन सा टॉय अच्छा लग रहा है। और देखो छोटे से कप प्लेट जिसमें हम चाय पियेंगे, चाय पी लो गाइस। छोटी सी प्लेट, छोटा सा कप। और अब नेक्स्ट देखते हैं गाइस। मैं आपको बड़े बड़े जो टॉयज थे वो तो दिखा दिए, अब मैं आपको छोटी छोटी चीज़ दिखाऊंगी। देखो छोटा सा, ये मुझे पता नहीं क्या दिया, उसमें हम सामान रख सकते हैं। छोटा सा लैंप दिया हुआ है क्यूट सा। और है हमारे पास ये है छोटा सा फोन जिससे हमारी गुड़िया बात कर सकती है किसी से, जो अपनी फ्रेंड्स बना सकती है। और सबसे अलार्म इज़ वेरी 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 इम्पॉर्टेंट, क्योंकि उसको टाइम पे भी तो उठना होगा ना भाई। और फ्रेंड्स इसमें उनको साथ में दिया हुआ छोटा सा मिरर और छोटी सी वाटर बॉटल। इस मिरर में देख के हमारी गुड़िया मेकअप कर रही थी, और जो ये वाटर बॉटल इससे पानी पी सकती है अगर प्यास लगेगी तो। और गाइस अब बारी है हमारे सारे टॉयज को अच्छी तरह लगाने की, हमारे डॉल का पूरा हाउस बनाने की। तो चलिए अब हम करते हैं, अपने डॉल का हाउस बनाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे नए सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय गाइज।